आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ और कि राउनलोड लकिल की, तो कि रही भी डाउनलोड की, और समकिला 們कते तुर। इंकम्प्ले जाओ नावनलोड वे कॉछपीत ट्राउनलोड परह है १॥११११११११ Gonzalez एक dominant allele है, एक recessive allele है, ठीक है, इस dominant allele वो allele होता है, जो recessive allele को अपने presence में express नहीं होने देता, ठीक है, वाइल recessive allele होता है, वो सिब अपनी homozygous condition में express होता है, ठीक है, तो अब यहाँ पर incomplete dominance में क्या होता है, जो हमारा dominating allele है, वो अपना पूरी तरीकी से effect नहीं show कर पाता है, recessive allele, ठीक है, तो वो inheritance क्यालाता है, हमारा incomplete dominance, ठीक है, तो यह हमें देखने को मिलता है, snapdragon, ठीक है, तो basically कह रहेता है, snapdragon में, जो red color है, वो है flower का dominating trait, ठीक है, तो capital R यहाँ, dominant allele है, ठीक है, यह जो flower का color है, यह है white, जो एक recessive trait है, ठीक है, यह parents है, यह gametes बनेंगे, ठीक है, तो F1 में क्या होगा guys, हमारे जो plant होगे, वो कौन से color के होगे, हमारा जो plant का flower होगा, वो pink color का होगा, ठीक है, एसा क्यों, basically यहाँ पर क्या हो रहा है, यह जो capital R है, dominant allele है, यह अपना पूरी तरीकी से effect नहीं show कर पा रहा है, small r पर, तो इस case में, जो हमें flower का color मिल हो रहा है, pink ठीक है, तो अब अगर मैं इस pink flower की selfing करवा हूँ, ठीक है, तो यहाँ हम दो type के gamit वनेंगे, ठीक है, तो हम इसको ऐसे देखते हैं, ठीक है, तो एक यह हमारा जीनो टैप है, यह जीनो टैप है, और यह जीनो टैप है, ठीक है, तो जीनो टैपिक रेश्यो की अगर हम बात करें, तो वह क्या है हमारा, 1 is 2, 2 is 2, 1, यह हमारा जीनो टैपिक रेश्यो है, ठीक है, एक है, कैपिटल र, कैपिटल र, 2 है, कैपिटल र, स्मॉल र, स्मॉल र, स्मॉल र, 1 है, ठीक है, यह फ्लार का कलर होगा red, यह फ्लार का कलर होगा pink, यह फ्लार का कलर होगा pink, और यह फ्लार का कलर होगा white, तो य नियो टिपिक रेशो सेम हो रहा है इन इंकम्प्लेट डॉमिनिंस थैंक यू